हेलो क्लास। पिछले वीडियो में हम लोगों ने फोनिक साउंड ए और फोनिक साउंड ई पढ़ लिया था। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ आई। ठीक है, फोनिक साउंड ऑफ आई। ठीक है, फोनिक साउंड ऑफ आई। इसमें जितने भी वर्ड्स होंगे उसमें आई लेटर यूज होगा। ठीक है ना, जैसे पी आई टी क्या हो गया? पिट। बी आई एन क्या हो गया? बिन। एस आई एक्स क्या हो गया? सिक्स। एल आई डी लिड। सभी में देखिए आई आई आ रहा है ना, इसको बोलते हैं आई साउंड, है ना। उस तरह से पी आई एन क्या पढ़ेंगे? पिन। पी आई एन पिन। टी आई एन इसको क्या पढ़ेंगे? टी आई एन टिन। जेड आई पी इसको क्या पढ़ेंगे? जेड आई पी जिप। और एच आई डबल एल इसको क्या पढ़ेंगे? हिल, है ना। सभी में देखिए आई लेटर यूज हुआ है ना। आई लेटर यूज है, यानी ये क्या हो गया? फोनिक साउंड ऑफ आई। पिट, बिन, सिक्स, लिड, पिन, टिन, जिप, हिल। अब हम लोग सेम साउंड से कुछ वर्ड जानेंगे ना, जो सेम साउंड का वर्ड। तो सेम साउंड में सबसे पहले हम लोग आई डी साउंड, आई डी साउंड, यानी जितने भी वर्ड्स होंगे सभी में आई डी यूज होगा, है ना। जैसे बी आई डी क्या हो गया? बी आई डी बिड। एच आई डी हिड। के आई डी क्या पढ़ेंगे? किड। एल आई डी क्या हो गया? लिड। और एम आई डी मिड। देखिए ये आई डी है, तो आई डी साउंड सब में आई डी हो रहा है। आई डी आई, है ना। बी आई डी बिड, एच आई डी हिड, के आई डी किड, एल आई डी लिड, एम आई डी मिड। नेक्स्ट हम लोग आई पी साउंड। आई पी साउंड जितने भी वर्ड्स होंगे सभी में आई पी यूज होगा। जैसे डी आई पी क्या हो गया? डिप। एच आई पी एच आई पी क्या हो गया? हिप। टी आई पी क्या पढ़ेंगे? टी आई पी टिप। एल आई पी क्या हो गया? लिप। और एस आई पी सिप। सभी में आई पी यूज हो रहा है। आई पी आई पी आई पी, यहां भी आई पी, सब में आई पी, है ना। डिप, हिप, टिप, लिप, सिप। अब नेक्स्ट हम लोग आई एन साउंड, है ना, यानी कि इन। सभी में क्या यूज होगा? आई एन यूज होगा, है ना। जैसे बी आई एन, बी आई एन क्या हो गया? बिन। एफ आई एन फिन। पी आई एन क्या हो गया? पिन। टी आई एन क्या पढ़ेंगे? टिन। और डब्ल्यू आई एन विन। सभी में देखिए आई एन यूज हो रहा है ना, तो ये आई एन साउंड हो गया। ठीक है ना। बिन, फिन, पिन, टिन, विन क्या हो गया? आई एन साउंड, है ना। नेक्स्ट हम जानेंगे आई डबल एल, इल साउंड। इल साउंड, है ना। और इस इल साउंड से कौन कौन से वर्ड बनते हैं? बी आई डबल एल। बी आई डबल एल क्या हुआ? बिल। एफ आई डबल एल क्या हो गया? फिल। एच आई डबल एल क्या हो गया? हिल। पी आई डबल एल क्या हो गया? पिल। डब्ल्यू आई डबल एल क्या हो गया? विल। सभी में देखिए आई डबल एल का यूज हुआ है ना। बिल, फिल, हिल, पिल, विल। अब आई सी के साउंड, सभी में आई सी के का यूज होगा, है ना।
जैसे किक, KICK, क्या पढ़ेंगे? KICK, किक। LICK, क्या हो गया? LICK, लिक। PICK, क्या हुआ? पिक। SICK, सिक। TICK, क्या हो गया? टिक। सभी में ICK यूज हुआ है ना? क्या पढ़ेंगे? किक, लिक, पिक, सिक, टिक। अब आप लोग इसको अपने कॉपी में लिख के और याद करेंगे ना? ID साउंड में बिड, हिड, किड, लिड, मिड। IP साउंड में डिप, हिप, टिप, लिप, सिप। IN साउंड बिन, फिन, पिन, टिन, विन। IWL साउंड बिल, फिल, हिल, पिल, विल। और IC के साउंड में किक, लिक, पिक, सिक और टिक, है ना? इसको आप लोग याद करेंगे ना? फोनिक साउंड आई, ठीक है? अपनी कॉपी में लिखेंगे और उसको रिवाइज करते जाएंगे ना? ओके।